नमस्कार मु शिव पुणी थोड़े आपण मानक स्वागत जनाऊँगी एग्रीटेक ओडिशा यूट्यूब चैनल को। आज आम जो जगार अच्छु ये हूँ आगरपड़ा भद्रक जिला बंद ब्लॉक अंडर रे आउठी आमर जड़े भाई नुआ करी गोटे छेली फार्म आरंभ कर सी कौ जगार छेली आनी से केमिति माने इन्स्पायर हेले जे छेली फार्म करने से बाबद आम संपूर्ण ये भिडियो आलोचना करवा। आशा करी जे आप भिडियो को संपूर्ण देखिए। जदि भिडियो भल लगे तो लाइक करेंगे, शेयर करेंगे और आपंकर मतामत कमेंट बॉक्स में निश्चय लिखिए। और जदि चैनल को आप सब्सक्राइब करना एपर्यंत चैनल को सब्सक्राइब करनी बेल आइकन को प्रेस कर दिंतु आम लेटेस्ट भिडियो अपडेट पाइबा। और चलते बर्तमान डेरी नक सीधा जी आम टॉपिक उपरकू। आज्ञा नमस्कार आज्ञा मो ना सौरभ स्वाइन मु यही छेली फार्म टा 2021 जनवरी 1 आम स्टार्ट कलु। पढ़ापढ़ी सला हठात आपनकर जॉब करथिले बोधे को? आज्ञा मु जॉब करूथली आ एबे भी जॉब कंटिन्यू करछि। आज्ञा आ मोर आगरु फार्मिंग करबा पय बहुत इच्छा थिला। मो बापांकर गोटे कमर्शियल फार्म नहले भी गोटे फार्म थिला। आमे छोट बरा से फार्म हाउस रे जाइछि, स्कूलिंग से फार्म रे जाइछि। सेतरे छेली कुकुड़ा बतक ठेकुआ ये सब से पालिथिले। आज्ञा हाँ से मोर गोटे फार्मिंग करबा इच्छा थिला। तापर आम तो चाकरी कले पढ़ेली पाठ पढ़ले चाकरी कले। तापर ये लॉकडाउन जतरे हला सेते आम सब घर को आसिक रहिलु, वर्क फ्रॉम होम चलला। तापर मुझे भाविली जे आमे कौटा करि पारले घर पाखरे गोटे भल भाव में सेटलमेंट हो पारिबा। देखली जे सब बंद हो गले किंतु हमर मार्केट जता डाउन हले भी एग्रीकल्चर फूड प्रोडक्ट ऊपर केबे आपनकर मार्केट डाउन हो नाही। बहुत गुड़ा रिसर्च कलु आ मोर ऑलरेडी फार्मिंग रे हमर किछ एक्सपीरियंस थिला। हमर जमी भी थिला, हम धान चाष भी हुए। हम देखली जे हम कम से कम गोटे फार्म स्टार्ट करबा। तापरे छेलीटा को फास्ट आज्ञा छेलीटा इतना फास्ट मु प्रेफरेंस देली जे मोर बापांकर छेली फार्म डेवलप करबा प्लान थिला। हम बहुत गुड़ा जंगल पट एरिया देखि के भी आस्तलु सेठी फार्म डेवलप करबा पई छेली मानकर हैबिटेट केमिति से माने कोन खांती सेडा हम रिसर्च करथिलु। तापर मु सब बहुत ऑनलाइन देखली, बहुत जगह बुलिली आ मु सेपटे राजस्थान पटे जाई कि 2-4टा 5टा फार्म देखली। कारण तो यूट्यूब रे देखली जे ये राजस्थान गोटे सिरोही सजोत ए सब जो ब्रीड अछंती तो सेमानकर सबुठ रोग प्रतिरोधक शक्ति अधिका और सेमाने बहुत भल भाव बढ़ी पारती। गोटे गोटे सिरोही ब्रीड आपंकर 50 किलो 60 किलो आप गोटे क्विंटाल पर्यंत जापारे। तो मुझे से इंटरेस्ट था किसी देशी छेली रखी क्रॉसिंग करने इंटरेस्ट था। से मझे राजस्थान जाकि 2-3टा फार्म देखली। से सब कमर्शियल से तो बहुत बड़ फार्म कमर्शियल 300 400 500 छेली रखुच्च। तापर मु गाँ गाँ बुलिक किसान मो सहित कथबार्ता कले से कौन दौरान केमी चलाऊँच। तापर से कॉन्सेप्ट नहीं कि आसिली ऑनलाइन रे बहुत गुड़ा सर्च करली। तापर आमे देखली जे छेली तो नहीं आसवा किंतु आम रखा कौटी। तो सेमान सेपटे कौन सेपटे देखली जे सेमानकर वर्षा बहुत कम, सेपटे शीत आ गरम खाली। तेणु वर्षा ना से ओपन रखी था बाली रे। तो से बाली जातीय जगह से बिल्कुल पानी कादुआ किसी एपटे कॉन्सेप्ट नाला। तापर मु यूट्यूब रे देखली जे आमे केमिति कोन कर परिया सेड रे कॉन्सेप्ट पाई प्रथमे घर करवा। किंतु कहले घर कले वर्षा हेल्ला तो तर ओदा हो साप बिछा सब पशिजे कादू के माने पानी को बहुत डरते मैंने पानी रे रुहंती बिल्कुल मैंने कम पानी पीवती आ सब सुखला रुहंती। तेणु आम कॉन्सेप्ट कलु जे गोटे 3 फुट ऊपर भाड़ी करी बाउंश देकी तार ऊपर सेडटा करने। तो से अनुसार फिर मुझे सेड को आम डेभलप कलु। आम ता कॉन्सेप्ट बनैलु, ता फ्रेम बनैलु। आपन देखि पारथिबे एटा पाखा 2000 स्क्वायर फीट गोटे सेड बनिछि। आउ एटा आपनकर देखो माटी रे तरटा पक्का हिछि। माटी रु पाखापाखि 1.5 फुट 2 फुट ऊपर पक्का कराइछि। ता ऊपर 3 फुट ऊपर हमर बाउंश रे भाड़ी दिया जाइछि। ता ऊपर पुणी हमर एटा एंगल और चैनल रे कंक्रीट माने एकदम परफेक्ट आपनकर सेड तयारी हिछि। ये 350 किलोमीटर रो पवन भी अटकई पारे। एटा साइक्लोन रेजिस्टेंस पूरा एंगल रे तयारी हिछि। तापर आम ऊपर बाउंश आम पाखे बाउंश सफिशिएंट थिला। मु देखिली जे बहुत लोग पट्टारे करछंती किंतु हमर एपटे बाउंश सफिशिएंट थिला। आम निजे बाउंश हमको मिलगला बाउंश रे ताकू तर फ्लोरिंग करिकी आ कॉन्सेप्ट होची जे से माने बाउंश ऊपर रहिबे और जहाँ से वेस्टेज आसो से मुतिले क्लीन भी रहिबो। आज्ञा क्लीन भी रहिबो। तेणु से तलू खस पड़ो। तापर जड़े जड़े आसिले पानी देके स्प्रे करदे ना खरकी सफा करदेव। ताद्वारा कौन हम एम रोग हम ना। तेणु एम अदा शुखला रे अदा रोग हम ना। तापर आम देखु सक्सेस भी होती कारण आम आणिलु 1 तारिख दिन 1 तारिख मसे भितर एपर्यंत केवल गोटे आमर नष्ट होती। बाकी समस्ते फिट अच्छा बहुत गुड़ा आम वैक्सीन दौचु
से तो अलग क्लाइमेट थिले एठी आपनकर अलग क्लाइमेट आज्ञा से माने कहथिले हां सर्वाइव से करि गले कारण से माने एक्चुअली ए माने सर्वाइवल कैपेसिटी अंगर बहुत अधिका आपन को गोटे तरह ब्रीड आपर जो ब्रीड अछंती म कहूची हमर मैक्सिमम ब्रीड ए सब सिरोही ब्रीड ए जो देखछंती ए कांचिया गोटा सिरोही आ गोटे प्योर ब्राउन भी सिरोही अछंती तो ए माने जो पूरा ब्लैक रो जो हाइट अछि से आज्ञा सेटा होची आपनकर बिटल आपन को सेटा ओनली पंजाब रे देखा जान आपन देखो जेटा एटा सिरोही एगुड़ा सब सिरोही ब्राउनडा भी सिरोही किसी मिक्स अच्छी यहाँ देखते बर्बरी ब्रीड एटा केवल पाकिस्तान 99% ब्रीड मैंने पाकिस्तान देखा जाती और किछिटा पंजाब जम्मू काश्मीर अच्छा ये जो कांचियाटा ये धरा ये माने नॉर्मली पहाड़ ऊपर ही रुहती पहाड़िया एरिया मैंने से रुहती कला अच्छी यहाँ है बिटल मुह देखुं यहाँ है बिटल यहाँ बिटल एटा गोटे बिटल आउटा है गोटे आछे बिटल देखते ये कला गोटे डेंगा डेंगा बिटल पंजाब बर्तमान सिरोही अच्छा ये बड़ बड़ गोटे सिरोही ये बहुत बड़ बड़ देखुना ये सिरोही बरबरी बर्तमान लड़े लगुच देखते देखते सिरोही बरबरी लड़े लगुच सिरोही बरबरी आ बिटल सिरोही बरबरी बिटल ब्लैक बेंगल अल्प अच्छा 3टा 4टा अच्छा आपणकर कौन कहले आ किसी मिक्स ब्रीड अच्छा ये गोटे मिक्स ये सिरोही बिटल मिक्स व्हाइट ब्लैक टा हाँ यहाँ सिरोही एटा बिटल मिक्स तेणु यहाँ मिक्स है गोटे मिक्स अच्छे ये आप गोटे जगह पाई गले कि ये 2-3 जगह कलेक्ट कर 3टा चाषी बाहर कलेक्ट कर राजस्थान रो हिमाचल प्रदेश रो 3टा चाषी बाहर कलेक्ट कर गोटे तरह ब्लैक बेंगल रखीचु और आम कौन करछु कि देसी ब्रीड किसी आनी रखिबु ओडिसा जो आमर भल देसी ब्रीड बारिपदा साइड रो संबलपुर साइड रो सहित आम ब्रीडिंग कर प्लान अच्छे या भीतर आपनकर किसी अच्छा मीट पर्पज रे आपन रखछन किसी हां आम एथरे किसी मीट पर्पज रखिछु हमर 50% मीट पर्पज रखछन 50% हमर ब्रीडिंग पर्पज रखछन ठीक अच्छे आपन तो फास्ट नहीं के आसिले गोटे अलग क्लाइमेट रो आज्ञा आपन फास्ट ट्रीटमेंट या को कोन करले आमे प्रथम जब आसिले आमे प्रथम दिन तांको आमे कोन करलु किछि खाया पय देलु ना सेमान अवश्य 3 दिन 4 दिन मान को 5 दिन लागला आसिया पय और सेमाने 26 तारिख रे बाहरले 26 27 28 29 30 31 1 तारिख दिन सकाळ आसी पहुंचले और आमे तांको प्रथम केवल ओआरएस पानी देलु मतलब पहुंचले तांको केवल ओआरएस पानी देलु तापर 2 घंटा छाड़ी के आमे तांको किछि दाना देलु खाया पय सुखला दाना खासी खाइले तापर तांको आमे डीवार्मिंग करैलु एक्चुअली आम से वैक्सीनेशन करके आनीलु किंतु से एत ट्राभेल करके आसिले तेनाली प्रथम डीवार्मिंग करैलु तापर डीवार्मिंग 7 दिन पर आम पीपी करैलु पीपी करैला परे पुणी डीवार्मिंग 14 दिन पर आउ थे डीवार्मिंग करैलु तापर बर्तमान से गोटे खाली ईएनटी हम से ईएनटीटा बर्तमान से पीपी 21 दिन पर हवा कथा आम पीपी एम कर 7 दिन ही आसला तेना पाखापाखि आम 10 कि 11 तारिख दिन फेब्रुआरी 11 तारिख डेट पड़ी पीपी करूँ तापर आउ किसी करिवार नहीं तापर 6 मास पर्यंत तांकर किछि करिवार नहीं पुणी तांकर आउ थरे पुणी सेही कोर्स चलियो डीवार्मिंग पीपी ईएनटी मझरे 6 मास पर आ 6 मास ना 6 मास माने ऑल समस्त को किछि दिया जीव नहीं एट ए टाइम जहाँ किछि रोग खराब रोग हैला एमिति तो मझे मझे झाड़ा होछि का को से इंडिविजुअल जा को हैला हम ताको मेडिसिन दउछु सालाइन दउछु किबा हम ताको झाड़ा औषध बटिका दउछु हम ताको विटामिन खुआउछु तो सेटा समस्त पय एप्लीकेबल नुह समस्त यहाँ एप्लीकेबल आप प्रथम डीवार्मिंग कराइबे डीवार्मिंग 14 दिन गैप 2 थर हम आउर आपंकर पीपी हम आउ गोटे ईएनटी हम तापर आप किसी करवार नहीं तापर जी इंडिविजुअल देह खराब तो अलग अलग ट्रिटमेंट करवा कथा आम बर्तमान आमको ये सब घास खाऊ आम घास आने आम से घास चाष कर देखूँ सेपटे आम घास चाष कर घास से खाऊँ तापर आम एपटे बाउंश पत्र दूसरी एक्चुअली बाउंश पत्रटा कौन कि झाड़ा रोगटा करना नॉर्मली छेरी गुड़ा बेसी नष्ट हो जाती झाड़े झाड़ा न करने यूकेलिप्टस सर बाउंश 2टा हूँ तार सल्यूशन क्योंकि आप यूकेलिप्टस से अवेलेबल ना आम घर पाखे तेणु आम जो लोक रखुच्च से आम घर पटे बाउंश बाड़ी गुड़ा बहुत अच्छे तेणु से बाउंश काटिकी आम देला बेलू तेणु से भल भाव खाऊँ भी झाड़ा टे कमी जाऊँ सेपट साइड तो ये बेसी घास पाऊन सेपट साइड से कौन करते सेपट साइड बबुरी गछ बहुत गुड़ा अच्छी से बबुरी गछ खाती आ गए बबुरी फल बबुरीर जो डालटा खाईदेला सुखी जाए बबुरी गछ सुखीगला गुंडी कर दिखती से चूरी देकी खाजिरी कह जाए से खाजिरी को से प्रबल मात्रा खाते से कौन कहले आमर जमी एपटे बुलवा जगह कम पटे बुलवा बहुत अधिका सेपटे जंगल मैंने कौन कहले जंगल से बालिया धूलिया कंटा जगह फांका जगह तेणु से कंटा खाती बुलती तेणु एने आ गए प्लस पॉइंट बहुत डिसिप्लिन कारण एम जन्मरू गोवाली पाखे रोच ना गाईला पाखे तेणु एने गोठ छाड़े आम देशी छेली तरका नुहति प्लस पॉइंट अपने दाना कौन दौरान
आम बर्तमान सिंपल खाली गाई दाना दौर खायापी भूसी दाना से खायापी दौर एक्चुअली से आमको किसी दबार अच्छी कौन कहले मुग चुनी दबार गोटे एभेलेबल हो पाने आम मिले खोजुचु आनी दबू तो धीरे धीरे आम स्टार्ट कर बर्तमान से केवल गाई दाना खाऊँ गाई दाना आम कौन करूँ गाई दाना टिके गरम पानी मिसेकी सकाल सकाल दे दूसरे खाई दूसरे चरिया जे घास पकईदेलु घास बाउंस पत्र पकईले से खाइले 10टा 10:30 नापी चरिया जड़े लोक अच्छी तो नहीं जाऊँ ये बाहर ओपन लैंड चरौं ये से बहुत गुड़ा कंटा गछ अच्छी छोट मोट गछ अच्छी से खाऊँ 2टा 2.5 टकर बरकुड़ कंटा सब अच्छी 2टा 2.5 टकर से आसिकी पुणी से पानी पीले गरम पानी देले पुणी चरिया गले 5टारे आसुँच 5टा तेल आसुँच आम पुणी से किसी घास ना कि दाना शुखला दाना देदेलु से खाई ऊपर गले आउ किसी टेंशन ना से पुणी सकाल 8टा 8:30 गला तलू भर तलू काढ़ु 8टा 8:30 9टा भर आउ काकर रही आप मन रखिए काकर समय तलू काढ़े ना काकर खाली झाड़ा हे पानी काकर सुखिला काढ़े से भल आगामी दिन कौन प्लानिंग कर फार्म हाउस आगामी दिन में प्लान अच्छे आम बर्तमान छेली गोटे बायो प्रोडक्ट आम आम एग्रीकल्चर कंपनी जो खोलीचु गोटे आम गोटे प्राइवेट लिमिटेड एंटिटी खोलीचु आम कौन कर लंग टर्म फ्यूचर प्लान करी आगामी दिन में जेकोसी प्रकार एग्रीकल्चर प्रोडक्ट आ फूड प्रोडक्ट उपर आम प्रोड्यूसर भी बनू तापर आम कनसेप्ट हो जो रिक्वायरमेंट डिमांड आम से क्वालिटी जिन पहुँचेबू जमी बर्तमान स्टार्टिंग रे आम राजस्थान छेली आनले आम एठू किसी नड़िया खलीपत्र पठेचु से बैक गाड़ी रे आम सेपटे जो मंडी अच्छे हरियाणा राजस्थान मंडी रे आम सेपटे आम ओडिशार भल नड़िया आ खलीपत्र सारा खलीपत्र सियाड़ी खलीपत्र आम पठेचु तो आगामी दिन में प्लान अच्छी सेमितिका जेते जमी आम राजस्थान छेली एपटे लोक मान डिमांड हम कारण सेपटे एमती भल ब्रिडर छेली एपटे ना गोटे ब्रिड छेली देखुं तो सेमितिका आमर एपटे जमी खलीपत्र है काजू है नड़िया है कि चाउल भल चाउल क्वालिटी बासमती चाउल है तेनाली सेपटे आम पठेबू तापर आम ऑनलाइन ट्रेडिंग करने भी आम लाइसेंस नहीं रखीचु आम लाइसेंस अच्छी आम पाखे FSSAI लाइसेंस अच्छी तेणु आम ऑनलाइन ट्रेडिंग रे भी आमर जहाँ भी भल भल प्रोडक्ट टू अच्छी आम से पकेबू आमर कनसेप्ट होची आमर जोठी जार जोठी क्वालिटी प्रोडक्ट आसूची जोठी प्रोडक्शन होची आम से प्रोड्यूस को डायरेक्टली जो रिक्वायरमेंट आम से नहीं पहुँचेबू एबे आपण को जिनस ट्रेडिंग आरंभ कले आम बर्तमान ट्रेडिंग कर देखो ये छेली तो आम पाखे आम निज प्रोडक्ट आम रखीचु नड़िया निज प्रोडक्ट आम भी किसी चाषी सहित भल चाषी सहित लोकल सहित कंटाक्ट करके नड़िया कलेक्ट कर रखीचु तापर आम ताको छाड़ी आम जो आम पाखे जो सार जंगल अच्छी आम केउझर डिस्ट्रिक्ट आम से जो मैंने खली पत्र तैयारी करें सहित कंटाक्ट कर किसी खली पत्र भी आनीचु आम ट्रेडिंग भी करूँ आम खली पत्र को भी राजस्थान पठेचु तो आग एथिरे आम अमेजन रे फ्लिपकार्ट रे आम खली पत्र को भी आम कंपनी तरफ देचु तेणु आमको 8-10टा खंडे एपर्तंत कर भी आसला तेणु आमको बर्तमान देखा पड़ो जे एटा फिजिबल हो कि नहीं कि एटा आमर कस्ट एफिशिएंट हो कि नहीं कि तार कोरियर चार्ज केते हो तेणु 4टा 5टा 10टा किए मागे आम देपारानी जदि कि बल्क रे 100 1000 5000 मागे बेनिफिट मिले तेणु बर्तमान धीरे धीरे से ऑनलाइन बिजनेस स्टार्ट करूँ तेणु यहाँ आप देखते हैं खाली बाय प्रोडक्ट या पर आम बहुत गुड़ा बिजनेस कनसेंट्रेट करूँ आमर निजे प्रोड्यूसर हाँपाई बहुत गोटे प्लान अच्छी आम गोटे बहुत बड़ जमी भी आम किणुचु जो आम किसी परिवा चाष करूँ से आम कौन प्रकार बहुत गुड़ा हॉर्टिकल्चर प्रोडक्ट करूँ माछ है देशी कुकुड़ा है तब आम देशी कुकुड़ा करने भी प्लान अच्छी ये आराम से घरटा को देखते घरटा कराई छोटिया घर गोटे कराई तेणु देशी कुकुड़ा है माछ है आम ये बायोफ्लक्स 2टा करवा बारिपदा जाए बायोफ्लक्स ट्रेनिंग नहीं कि बायोफ्लक्स कर प्लान अच्छी ये सब आम फ्यूचर प्लान अच्छी कि आमको किसी सपोर्ट मिलूनी गवर्नमेंट तरफ आमको सब्सिडी है कि कौन बैंक फाइनेंस आमको सपोर्ट सहायता डेवलप आगे आमको तेणु स्लो हो जाए आइडिया आम प्रोजेक्ट जो छेली नहीं आसिले ये जो सेड कले एतिक पाखापाखि केते इन्वेस्ट हो आमर ये जो सेड देखुं मुझे कहूँ आम जो सेड देखुं ये सेडटा ऑनली खर्च हो 17 लाख टका ये जो सेडटा 2000 स्क्वायर फुट सेड होती कारण यहाँ पूरा आपंकर लाटेस्ट टेक्नोलोजी आपंकर जो टेक्नोलोजी है पोर्टेबल सिफ्ट भी करेंगे खाली फाउंडेसन फाउंडेसन को छाड़ी आप पूरा सेड रू सब जिन बाहर जाओ अन्य कौन जगह लगे दे पारे ये आपंक 350 किलोमीटर साइक्लोन रेजिस्टेंस तेणु ये आमको खर्च हो 17 लाख समथिंग ये खर्च 17 लाख खर्च हो जाए छाड़ी आम छेली आनी 5 लाख टकर ट्रांसपोर्टेशन 82,000 टका पड़ी
तेणु आम 6 लाख टଙ୍କା छेली ही तो ताकू छाड़ी कि आमर डेली जो ऑपरेशन खर्च ये दाना खाइबा जड़े लोक डेली आसी काम करने सी सकाल 8टार संध्या 5टा पर्यंत रोचे मजूरी तो ताको मिसेक ऑपरेशनल खर्च जो छाड़ा आमर ओनली एस्टाब्लिशमेंट खर्च आम पाखापाखि 24 लाख टଙ୍କା 24 लाख खाली यही कर 24 लाख ताको छाड़ी आम डेली से वैक्सीन नौ मेडिसिन नौ आमर VS को जी असिस्टेंट सी डेली आसे तदारख कर फूडर्स अच्छी फूडर्स हाँ तो आम निजर टाइम अच्छी आज्ञा आम बर्तमान फूडर देखो घास चाष ये करना कि छेली पशि जा तेणु ये धीरे धीरे तार बर्तमान आम खरा दिन ए बर्तमान धीरे धीरे फूडर का डिमांड आहरी बढ़ो कहीं घास सुखीज कंटामट गछ मरीज बाकी गछपत्र भी मिल ना वर्षा दिन आस बर्तमान आम ऑपरेशन खर्च आहरी बढ़ो बर्तमान आमको पाखापाखि 24 लाख टଙ୍କା कहूँ आम खर्च सैला आम धीरे धीरे एपटे छेली सहित कुकुड़ा माछ बायोफ्लक्स हेल्ले ये आम गोटे इंटीग्रेटेड फार्मिंग हो भितर आमर एरा छेली रखीचु या सहित देशी रखू आम किसी कुकुड़ा कड़कनाथ कि देशी कुकुड़ा रखार प्लान अच्छी हो भाई आपको बहुत बहुत धन्यवाद आप मूल्यवान समय आमको देथिबारु आशा करी जे आपण यही वीडियो माध्यम केमी छेड़ी जो नहीं कि आसछंती बाहर जगह जोड़े राजस्थान कहते सेपटे हिमाचल प्रदेश साइड से नहीं कि आसछंती केमी सर्वाइव कले से बाबद आप संपूर्ण जानिले केमी फार्मिंग से आरंभ करछंती जदि चैनल को आप एपर्तन सब्सक्राइब करना ताले चैनल को सब्सक्राइब करनियंतु हमर लेटेस्ट वीडियो अपडेट पाइबा पई वीडियो जब भल लगी था आपको ताले गोटे लाइक करेंगे शेयर करेंगे और आपंकर मतामत कमेंट बॉक्स में निश्चय लिखिए और जदि आपंकर कौन प्रश्न थाए ताले आप प्रश्न को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में रखिपारे और से प्रश्न उत्तर देवाई मुझे यथासंभव चेष्टा करी आज ये पुणी देखा परवर्ती वीडियो रे धन्यवाद नमस्कार।